एयरप्लेन मोड ऑन मींस ऑल नेटवर्क डिस्कनेक्टेड। पर वाईफाई कैसे काम कर रहा है, मैं बताता हूँ इसके पीछे का कारण। देखो, एरोप्लेन मोड सिर्फ सेलुलर रेडियो को बैन करता है, मतलब कि फोन कॉल्स बंद, 4G खत्म, 3G खत्म, 5G खत्म, सारे नेटवर्क खत्म। लेकिन जो वाईफाई और ब्लूटूथ होता है ना, वो अलग एंटीना पे काम करता है। इसलिए एरोप्लेन मोड ऑन करने के बाद भी आप मैनुअली वाईफाई और ब्लूटूथ को ऑन कर सकते हैं। फ्लाइट्स में खाली मोबाइल नेटवर्क से दिक्कत होती है, इसलिए एरोप्लेन में वाईफाई अलाउड रहता है। इवन दो मॉडर्न एयरक्राफ्ट में तो वाईफाई प्रोवाइड भी किया जाता है, आप इजीली कनेक्ट भी कर सकते हो उससे। तो समझे वाईफाई कैसे चलता है एयरक्राफ्ट में। और हाँ, ऐसे फैक्ट पसंद आ रहे हैं तो फॉलो मेरे को जरूर करना।